हाय दोस्तों, हेलो, जोहार, नमस्कार। आज संडे है दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा है आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। हम दोनों भी दोस्तों अच्छे हैं। आज दोस्तों आप लोगों को कि हमारे इस छोटी सी वीडियो पर आप लोगों का फिर से एक नई वीडियो लेके आ गए हैं दोस्तों। आज दोस्तों आप लोगों को दिखाएंगे कुछ अच्छा चीज़ संडे स्पेशल आप लोग को दिखाएंगे। आप लोग ऐसे ही वीडियो पे बने रहिएगा। ये दोस्तों देख सकते हैं, ये दोस्तों छोटा वाला बैगन जो पेड़ वाला बैगन है दोस्तों। और ये दोस्तों बैगन है। ये आप लोग सोचते होंगे कैसे बैगन है। ये एक जड़ी बूटी बैगन है दोस्तों, और इसी का रेसिपी बनाते हुए दिखाएंगे अभी, और तोड़ते हुए भी दिखाएंगे। ये छोटा छोटा बैगन है, इसमें लगाया नहीं जाता बल्कि अपने से उग जाता है। और ये दोस्तों तोड़ते हुए दिखा रहे हैं। बैगन है, ये गोल गोल बैगन है, इससे बड़ा नहीं होता है दोस्तों। इसी का रेसिपी आप लोगों को बनाते हुए दिखाएंगे। ये बहुत कम जगह में उगता है। ये बड़ा बड़ा पेड़ है, ये देखिए दोस्तों कितना बड़ा पेड़ है। और इसी पेड़ का फल देखिए गोल गोल दिख रहा है, बच्चों के खिलौने की तरह फल है। ये देखिए दोस्तों, ये जड़ी बूटी फल आप लोगों को बता चुके हैं जब तोड़ते समय। इससे क्या होता है दोस्तों, ये जो खांसी होता है, बच्चा, बड़े, बूढ़ा, बुजुर्ग सबको जब खांसी हो जाता है, टीबी बीमार होने के पहले लक्षण जो होता है। और ये अगर सप्ताह भर लगातार अगर खाएंगे ये वाला फल को, तो आपका जो बीमारी है खांसी का वो खत्म हो जाता है। ये कांटा वाला फल होता है, जो कि हम लोग इसको अपने भाषा में बैगन बोलते हैं। ये पेड़ की तरह बड़ा बड़ा, उसी पेड़ में दोस्तों ये वाला फल होता है। और ये देखो दोस्तों, ये देखिए, ये खांसी के लिए स्पेशल है दोस्तों। जिसका खांसी होता है वो अगर खाएगा इसको बना के पका के, तो उसका खांसी हमेशा के लिए बाय बाय हो जाता है। ये देखिए काटने का आइडिया, इसको ऐसे ही काटा जाता है, 2 टुकड़ा। इसमें कोई भी अंदर में एक होता है ना कि कीड़ा वगैरह, इसमें कुछ है ही नहीं। बस इसको लगातार ऐसे ही खाते रहेंगे सप्ताह में 2-3 दिन, तो आपका जो खांसी है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा और कभी होगा ही नहीं खांसी। हाँ, ये छोटा सर्दी खांसी हो सकता है, लेकिन स्पेशल जो खांसी होता है वो कभी नहीं होगा। तो खासकर गांव देहात में उगता है दोस्तों, लेकिन हम लोग जो है इसको परहेज करते हैं, इसको नहीं खाते हैं। और ये बहुत कीमती चीज़ है दोस्तों। इसको आप लोगों को यही बताए हैं कि जो खांसी होता है उसको खिला दीजिए। अगर बच्चा को भी खिला देंगे इसको सब्जी बना के, तो वो बच्चा का खांसी 2 या 3 दिन खिलाने के बाद वो ख़त्म हो जाता है खांसी। तो घर के अगल बगल आजू बाजू अगर है तो इसको पका के एक बार ज़रूर खाइएगा। आप लोग वीडियो पे बने रहिए, ऐसे ही कैसे पकाएंगे ये भी आप लोगों को दिखाएंगे। क्या क्या इसमें देना पड़ता है, क्या क्या इसमें लगाना पड़ता है सब्ज़ी बनाने के समय, सारा चीज़ दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से दिखाएंगे, ताकि आप लोग भी सीख सके कि ये सब्ज़ी कैसे बनता है। और इसका टेस्ट तो दोस्तों आप लोग जैसे इस वीडियो के माध्यम से बना रहे हैं, आप भी अगर इसी वीडियो को देख के बनाएंगे तो इसका टेस्ट आप लोगों को पता चल जाएगा कि कितना स्वादिष्ट है और खाने लायक है। आप लोग इस वीडियो को थोड़ा भी स्किप ना करिएगा, क्योंकि समझिएगा ये वीडियो, क्योंकि आप लोगों के लिए या आपके आजू बाजू के लिए आप अगर देख रहे हैं वीडियो तो उसको भी बता दीजिए। एक ही जगह में, मतलब इसको बोलते हैं कांटा वाला बैगन। इसका पेड़ है जो है कांटा वाला है। इसको किस लिए खाया जाता है? ये जो बहुत खांसी होता है, सूखा खांसी, वो उसके लिए ये जड़ी बूटी का काम करता है। इसीलिए ये बनाते हैं। वैसे ही ये भी ऐसे ही बना सकते हैं, लेकिन इसका टेस्ट कुछ अलग ही है। बहुत टेस्टी है, बहुत मतलब जितना उसको क्रंच कीजिएगा उतना ही अच्छा लगता है। ये बहुत बूटी खेलता है, लेकिन ये नहीं पता है सबको, ये वाला नहीं पता है कि इसको जड़ी बूटी की तरह यूज किया जाता है। ये बैगन को इसका घर में देखिए दोस्तों, इतना सारा काटे हैं, ज़्यादा नहीं बनाएंगे इसका रेसिपी, थोड़ा सा ही बनाएंगे, क्योंकि ये
थोड़ा थोड़ा ही खाया जाता है। और ये अचार की तरह थोड़ा थोड़ा ही इसको खाते हैं, तो ज़्यादा ये बैगन को काट के पानी में भिंगा दिए हैं क्योंकि साफ़ करना है अच्छा से। यदि कि इसका कलर भी आ गया है, बैगन का कलर, पानी भी कलर की तरह दिख गया है, तो इसको भिंगा इसी गैस में पकाएंगे दोस्तों। तो तेल डाल रहे हैं, रिफाइन तेल है दोस्तों, ज़्यादा नहीं डालना है रिफाइन तेल। ये देखिए दोस्तों प्याज छील दिए हैं और इसको काट रही है। प्याज टुकड़ा टुकड़ा काट रही है, पतला पतला टुकड़ा टुकड़ा ही काटना है। और तेल, ये देखिए प्याज डाल दिया है। अब उसको भूंजना है, प्याज को भी। प्याज को भी भूंज रही है तेल के साथ। आप लोग वीडियो को एकदम स्किप ना करिएगा क्योंकि आप लोग इसका रेसिपी बनाते हुए सीखिए। और ये देखो साफ कर रहे हैं अभी इसको, जो है कितना साफ दिखाई दे रहा है दोस्तों। और अभी देगी सब्जी में, उसको भी प्याज के साथ भूंजना पड़ता है। ये देखिए और इसको पूरा मिक्स करेंगे प्याज के साथ, तेल और सब एक साथ भूंजेगी। तो जो जानता है वही दोस्तों ये सब यूज़ करता है, ये खांसी के लिए स्पेशल दोस्तों। ये देखिए दोस्तों अभी हल्दी दे रही है, हल्दी हाफ चम्मच, हल्दी हाफ चम्मच दे दिया। और ये मिक्स मसाला, ये भी हाफ चम्मच, ये बड़ा चम्मच है। इसलिए मसाला थोड़ा हल्दी से अधिक मात्रा में देना है मसाला। ये देखिए दोस्तों ये मिर्चा है, मिर्चा भी थोड़ा सा ही देना है, ज़्यादा तीखा भी नहीं चाहिए। तो पूरा मिक्स कर रही है। देखिए कितना एकदम मिक्स हो गया है। ये देखिए दोस्तों नमक नमक देंगे अभी। नमक तो दोस्तों आप लोगों को पता है स्वाद अनुसार ही दिया जाता है नमक। ये देखिए दोस्तों नमक दे दिया। अब नमक का भी मिक्स करना होता है। ये देखिए दोस्तों इसका सब्जी पकाना हो गया है। और इसी दोस्तों हो गया है, पक गया है। अब इसको इतना ही पकाएंगे। और अभी गैस बंद कर रहे हैं, इसका सब्जी हो गया है। ये देखिए दोस्तों मेरा बेटा भी है, खा भी रहा है, और भी भूख लग गया उसको। और ये देखिए इसका सब्जी ऐसे बन गया है। और ये अलग से हम लोग पकाए हैं सब्जी। और ये साग है, साग के साथ ये वाला जो है बैगन का सब्जी है, मूली साग का सब्जी है। और ये सोयाबीन, आलू और बंदा गोभी का सब्जी है दोस्तों। ये जो है ना, ये छिलका, ये बीच का हिस्सा है, इसी को खाना है दोस्तों। इसका छिलका नहीं खाया जाता है, खाने का बीच का जो दाना है उसी को दोस्तों खाया जाता है। और अभी दोस्तों मेरा वाइफ खाना खा रही है। मेरे बेटा को भी और हम थोड़ा सा खाए खाना, मुर्गी लोग के बचा दिए हैं मुर्गी लोग के लिए। और ये जगह दोस्तों ये देखिए दोस्तों बैगन जो पकाया था दोस्तों, ये देखिए उसका छिलका सब ऊपर वाला, उसको जो है वो नहीं खाए हैं क्योंकि ज़्यादा तीखा है दोस्तों। इसमें जो ये जो दिखाई था उसका बीज, वही सब हम खाएं दोस्तों। और मेन चीज़ यही है, यही दवाई वाला चीज़ है दोस्तों।